तो हेलो दोस्तों, आप यूट्यूब के लिए या फिर रील्स के लिए फ्री में साउंड चाहिए तो आपके लिए आपका भाई हाजिर है। तो सबसे पहले जाएंगे क्रोम पे और सर्च करेंगे माई इंस्टेंट साउंड। जैसे ही सर्च करोगे ये वेबसाइट दिख जाएगी, इस पर क्लिक करेंगे और चीज़ है जो भी साउंड आपको अच्छा लगता है वो डाउनलोड करो और आपकी वीडियो में यूज़ करो। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए मुझे लाइक करना और फॉलो करना।